Very good morning class. Today we are going to start with illustration number 3. In this we will discuss 4 types of cases on how to find out new profit sharing ratio, sacrificing ratio, gaining ratio. It is a very important illustration because it will explain you all the cases that might come in the question. Okay? Now let us discuss this. There are 3 partners X, Y and Z. Their profit sharing ratio is 5:3:2. Okay? This is their old share. Since it is already given in the question, it is their old profit sharing ratio. Now, case 1 says that Z acquires 1/5 share from X. Z ne 1/5 share kis se le liya? X se le liya. Suppose you are having 5 chocolates. Okay? You are having 5 chocolates. Okay? So, now I tell you that one of the chocolate is taken by your brother. One of the chocolate is taken by your brother. So what you will do, how much is left with you? 5 minus 1, 4. So here also we have to do the same. Z is having the share of 5 by 10. Z ke paas kitna share hai? 5 by 10 ka. Ab usme se, from that, 1/5 is taken by Z. 1/5 from. When the words come from, we will use minus. Jab bhi from word aayega, hum minus use karenge, okay? क्योंकि फ्रॉम क्या बोल रहा है उसमें से तो वी विल जस्ट सब्ट्रैक्ट. ओके सो 1/5 इज टेकन बाय जेड सो वी विल सब्ट्रैक्ट 1/5 एंड वी विल गेट 5 - 2/10. वी विल टेक द एलसीएम एज 10 एंड वी विल डू द कैलकुलेशन. नाउ सर ये आपने कैसे किया, ये फॉर्मूला क्या लगाया? दिस इज द सेम फॉर्मूला दैट वी वर यूजिंग ऑफ सैक्रिफाइसिंग रेशियो. सैक्रिफाइसिंग रेशियो के लिए हम लोग क्या फॉर्मूला यूज करते थे? ओल्ड रेशियो माइनस न्यू रेशियो. ओल्ड रेशियो माइनस न्यू रेशियो. तो अपन ने क्या किया, ट्रांसपोज कर दिया मैथमेटिक्स. न्यू को उधर भेजा और सेक्रीफाइस को इधर लिया है, तो ये माइनस में आ गया और न्यू इधर प्लस में चला गया. सिंपल फॉर्मूला. अगर आपको फॉर्मूले के थ्रू करना है देन फॉर्मूला फॉर न्यू शेयर, न्यू प्रॉफिट शेयरिंग शेयर, ओके, न्यू शेयर विल बी ओल्ड माइनस सेक्रीफाइस. अगर आपको फॉर्मूले से करना है देन द फॉर्मूला इज ओल्ड माइनस सेक्रीफाइस. अदरवाइज यू कैन डू इट डायरेक्टली. द ओल्ड शेयर दैट हैज बीन गिवन यू, यू विल सब्ट्रैक्ट इट from the amount that has been given to someone else. आपके पास जितना है उसके अंदर से आपने किसी को कुछ दे दिया तो आपके पास कितना बचा, जब आप माइनस करेंगे तो ही पता चलेगा ना. सो ये तो हो गया नॉर्मल. एंड इफ यू वॉन्ट टू डू विद फॉर्मूला देन द फॉर्मूला इज न्यू शेयर इज इक्वल टू ओल्ड शेयर माइनस सेक्रीफाइस. ओके सो 5/10 माइनस 1/5 कम्स टू 3/10. ओके सो नाउ Z's न्यू X न्यू शेयर, X का न्यू शेयर कितना हो गया 3/10. एंड वॉट इज एक्स सेक्रीफाइस, एक्स ने सेक्रीफाइस कितना किया है 1/5. तो एक्स का सेक्रीफाइस कितना हो गया 1/5 एंड एक्स का न्यू शेयर कितना हो गया 3/10. ओके मूविंग फॉरवर्ड. नाउ वॉट इज द न्यू शेयर ऑफ जेड, जेड का न्यू शेयर कितना हो जाएगा? सो 2/10 तो उसके पास ऑलरेडी था, इट इज गिवन इन द क्वेश्चन, ही वॉज है 2/10, 2/10 जेड के पास था. नाउ हाउ मच ही हैज रिसीव्ड फ्रॉम एक्स, ही हैज रिसीव्ड 1/5 from X. So we will add 1/5 in this. The same example. If your brother is having 2 chocolates and you are having 5. Okay. So 1 is taken by your brother from you. So you will subtract 5 minus 1 and your share is 4. Now how much is your brother's share? Your brother's share is 2 + 1. Ek bada gaya na uske paas. So you just added and his new share is 3 chocolates. So same we are doing it here. Since the Z share was 2/10 and he has taken 1/5 from X, so we'll just add. So if we do the calculation, we'll take the LCM as 10 and we'll do the calculation and the Z's new share is 4/10. Okay. If you now do formula wise, agar aapko formula wise karna hai, so what is the formula? New share is equals to old share plus gain. Old share plus gain. Okay. Sacrifice ke liye kya hai? Old minus sacrifice. And gaining ke liye kya hai? Old plus gain. ओके मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप फॉर्मूला वाइज ना जाएं, क्योंकि फॉर्मूला में आपको बहुत कंफ्यूजन हो सकते हैं, प्लस माइनस का बहुत चक्कर रहेगा. सो जस्ट गो कॉन्सेप्चुअली. ओके लर्न जस्ट वन फॉर्मूला, एक फॉर्मूला हम लोग याद रखेंगे. कौन सा वाला फॉर्मूला? कल जो हमने किया था, दैट इज ओल्ड गेनिंग और सेक्रीफाइसिंग निकालने का क्या फॉर्मूला है? ओल्ड रेशियो माइनस न्यू रेशियो, मीन्स ओल्ड शेयर माइनस न्यू शेयर. सो If the answer is in positive, it is sacrifice. And if the answer is in negative, it is gain. बस ये वाला आपको याद रखने की बात है. बाकी सब तो formula अपने आप create कर सकते हैं. जैसे ये वाला किया हमने, जैसे ये वाला किया, हमारा main formula क्या था?
गेन इज इक्वल्स टू, कल हमने जो किया था, ओल्ड माइनस न्यू, और गेन किसको, गेन को हम किस में लिखते हैं, माइनस में, तो माइनस गेन इज इक्वल्स टू ओल्ड माइनस न्यू, वी जस्ट ट्रांसफोर्स इट, माइनस का न्यू इधर आएगा तो प्लस, और यहाँ पे माइनस का गेन राइट हैंड साइड जाएगा तो प्लस का गेन, सो वी गॉट द फॉर्मूला न्यू इज इक्वल्स टू ओल्ड प्लस गेन. सो यू जस्ट नीड टू रिमेंबर ओनली वन फॉर्मूला. ओके, नाउ वाई शेयर विल रिमेन सेम, बिकॉज ना वाई ने किसी को दिया है ना वाई ने किसी से लिया है, तो वाई शेयर विल बी सेम 3/10. नाउ वॉट विल बी द न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो ऑफ द फर्म, ऑफ द फर्म, फर्म का न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या हो जाएगा, सिंस सबके पहले चेक करना पड़ेगा सबके डिनोमिनेटर सेम है या नहीं है, अपने सीखा था. ठीक है, सो यहाँ पे भी 10 है, z का भी 10 है और y का भी 10 है, सो वी कैन राइट इट डायरेक्टली x is to y is to z means 3:3:4. दिस वॉज द फर्स्ट केस. ओके, मूविंग फॉरवर्ड, लेट अस डिस्कस सेकेंड केस. ओके, वॉट इज सेकेंड केस, इट इज रिटन इन सेकेंड केस दैट z acquires 1/5 शेयर इक्वली फ्रॉम x एंड y. z ने अक्वायर किया है, z acquires 1/5, टोटल शेयर इसने कितना अक्वायर किया है, 1/5, फ्रॉम whom, x एंड y, एंड इट हैज अक्वायर फ्रॉम x एंड y इक्वली. सपोज आई विल गिव यू फर्स्ट इजी एग्जांपल, सपोज यू आर देयर. ओके, आप हैं और आपके दो छोटे भाई, ठीक है, आपके दो छोटे भाई, ठीक है, तो आपने क्या किया, आपने क्या किया, छोटे भाई के पास 4 चॉकलेट्स थी, दोनों छोटे के भाई के पास, एक के पास 4 थी, दूसरे के पास भी 4 थी. नाउ यू आर हैविंग 1 चॉकलेट, यू आर हैविंग 1 चॉकलेट, सो व्हाट यू हैव डन, यू हैव टेकन 2 चॉकलेट्स, यू हैव टेकन 2 चॉकलेट्स बट इक्वली फ्रॉम बोथ द ब्रदर्स. आपके पास एक थी, आपके ब्रदर के पास 4 थी और दूसरे ब्रदर के पास भी 4 थी. सो व्हाट यू हैव डन, यू हैव टेकन टोटल 2 चॉकलेट्स, आपने टोटल 2 चॉकलेट्स ली दोनों ब्रदर्स से, ठीक है, इक्वली दोनों से बराबर लिए. तो दोनों से बराबर लिए मतलब एक इससे लिए और एक इससे लिए, यू हैव टेकन वन फ्रॉम दिस ब्रदर एंड वन फ्रॉम अदर ब्रदर, तो दोनों से कितने ली, एक, आपने क्या किया, एक एक ली दोनों से. तो व्हाट यू हैव डन, यू हैव जस्ट डिवाइडेड द टोटल चॉकलेट्स यू हैव टेकन बाय 2, क्योंकि आपने दो जनों से इक्वली में लिए, इसलिए आपने क्या किया, 2 से डिवाइड कर दिया, तो 1-1 आया दोनों का आंसर. सो सेम वी आर डूइंग हियर, जेड इज टेकिंग 1/5, जेड इज टेकिंग 1/5 इक्वली फ्रॉम एक्स एंड वाई, सो वी विल डिवाइड 1/5 विद 2, वी विल डिवाइड 1/5 विद 2, एंड इफ वी डिवाइड 1/5 विद 2, इट मीन्स वी आर मल्टीप्लाइंग 1/5 विद 1/2, 1/5 को 2 से डिवाइड कर दो या 1/5 को 1/2 से मल्टीप्लाई कर दो, आंसर विल रिमेन सेम. ओके, सो वी आर डिवाइडिंग 1/5 × 1/2, सो आंसर कम्स टू 1/10, मीन्स जेड हैज टेकन 1/10 फ्रॉम x एंड 1/10 फ्रॉम y. z ने टोटल 1/5 लिया, 1/10 इससे लिया, 1/10 इससे लिया. अब आप दोनों को ऐड करेंगे तो वापस 1/5 हो जाएगा, कैसे, 1/10 1/10, 2/10 2/10 1/5, तो इट कम्स टू 1/5 अगेन. ओके, तो z ने दोनों से आधा आधा लिया. सो नाउ व्हाट विल बी x न्यू शेयर, x का न्यू शेयर कितना हो जाएगा, 5/10 he was having. Okay, so he has given 1/10 to z. So we will subtract it from this 5/10 and we'll get 4/10. Okay, ये हो गया, क्या हो गया, x का new share आ गया अपने पास. ठीक है, now next what we do, y's new share, y's new share will be his, its old share was 3/10. Now it has he has given 1/10 to z. So this is his sacrifice. ये क्या हो गया, इन दोनों का sacrifice हो गया. So, new ratio of z, y is 2/10. Now, what will be z's new share? Z का new share कितना होगा? जितना उसका पुराना था, पुराना कितना था? 2/10, given in the question already. Okay? Old ratio तो 5:3:2 ही है तीनों का. ठीक है? So, z's old share was 2/10. Now, 1/10 he has taken from x and 1/10 he has taken from y. So, we'll just add up. Okay, so total share of z comes to 4/10. Now, what will be the gaining part of z? Okay, what will be the gaining? Z ne gain kitna kiya? 1/10 + 1/10. So, here it comes. Gain kitna kiya z ne? 1/10 + 1/10. So, it is 2/10. We have been asked in the question also find out the gaining ratio and the sacrificing ratio. So, iska koi ratio to bani nahi sakta hai. Ye to sirf share hi banega kyunki aur koi hota to apan usko ratio mein likhte na. Ab z akela hi hai to kiske sath ratio show karenge? So, we'll just write 2/10. Now,
वी नीड टू फाइंड आउट द सेक्रीफाइस रेशियो. अब अपने को क्या निकालना है, सेक्रीफाइस रेशियो निकालना है एक्स और वाई का. सो एक्स इज सेक्रीफाइस 1/10 एंड वाई इज ऑल्सो सेक्रीफाइस 1/10. दोनों का डिनोमिनेटर सेम, दोनों का डिनोमिनेटर सेम. सो वी कैन राइट डायरेक्टली इन द रेशियो लाइक दिस, एक्स इज टू वाई इज इक्वल्स टू 1:1. दोनों के न्यूमरेटर लिख देते हैं 1 और ये भी 1. ओके, दिस इज द सेक्रीफाइसिंग रेशियो ऑफ वाई एक्स एंड वाई. ओके, नाउ लेट्स कम टू द थर्ड केस. ओके, द थर्ड केस इट इज रिटन दैट देयर ओल्ड शेयर वॉज 5:3:2 बट नाउ दे विल बी शेयरिंग इक्वली. अब उन्होंने क्या डिसाइड किया कि वो लोग इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करेंगे आपस में. ठीक है, वो लोग आपस में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करेंगे. इक्वली मीन्स 1:1:1. ओके, सो इट हैज बीन गिवन देयर ओल्ड शेयर इज 5:3:2, न्यू शेयर इज 1:1:1. नाउ कैन यू फाइंड आउट द गेनिंग एंड सेक्रीफाइसिंग रेशियो? ऑफ कोर्स यस, वी हैव लर्न्ड दिस. हाउ? ओल्ड रेशियो माइनस न्यू रेशियो. इफ द आंसर इज पॉजिटिव इट इज अ सेक्रीफाइस एंड इफ द आंसर इज नेगेटिव इट इज अ गेन. वेरी सिंपल. Yeah, so we'll just apply the formula old share minus new share. For x old was 5/10 and new is 1/3. So we just subtract 5/10 minus 1/3. It comes to this. LCM लेंगे. LCM I have already explained. You will just multiply both this. आप इसको multiply करके LCM ले लेंगे. आप निकालने नहीं बैठेंगे. Just multiply both this. Okay, so it will become easy for you. 30 is the LCM. So 15-10, 5/30. This is the positive. This answer is in positive, so it is a sacrifice. Now for y. For y. Y's old share was 3/10. Y's old share was 3/10. And new share is 1/3. So we just take the LCM and do the calculation. We'll get -1/30. We get -1/30. So -1/30 means it is a gain because answer is in negative. Now for z. Last for z. Okay. For z we are doing, for z 2/10 his old share minus 1/3 new share. So if we do the calculation it will come to 4/30 minus 4/30. Okay, the answer is in negative, so this is also a gain. Now humne ek cheez ye dekhi thi, we have learned in the first lecture that gain and sacrifice, total of gain and total of sacrifice will always be same. So let us check. Now टोटल गेन इज इक्वल्स टू -1/30 एंड -4/30. सो जस्ट एड अप. अब इनको ऐड करेंगे -1/30 प्लस -1, तो इट कम्स टू -1/30 -4. एलसी दोनों का बेस सेम है, तो वी जस्ट एड अप -5/30 विच इज इक्वल टू द टोटल सेक्रीफाइस बाय एक्स. एक्स ने टोटल कितना किया 5/30 और इन दोनों ने मिलकर गेन कितना किया है 5/30. सो इट इज प्रूव्ड अगेन दैट गेन विल ऑलवेज बी इक्वल टू सेक्रीफाइस. ओके, Now what we have to do, we have to just write down the gaining ratio and the sacrificing ratio. हमें क्या लिखना है? Gaining ratio और sacrificing. So gain दो जने कर रहे हैं. ये देखा था हमने. Y and Z are gaining. One दोनों का base same है. तो we just write 1:4. हम लोग directly लिख सकते हैं 1:4 क्योंकि दोनों का base same है. So this is here. Gain ratio is equals to y is to z is equals to 1:4. And sacrifice is done by alone x. So it is 5/30. Done. I hope you got this. Okay. Let's move on to the last case. Okay. Okay. This is the last case. Now, what is written in the question? Z acquires 1/5 share of x and 1/6 share of y. 1/5 share of x and 1/6 share of y. Now the word is of. The word is of. Hindi mein matlab ka. Apan bolenge x ka 1/5 share z ne liya aur y ka 1/6 share z ne liya. Theek hai? So whenever the word comes off, we will multiply, we'll use multiply. जब from आता है तब हम minus लगाते हैं और जब off आता है we always use multiply. You must have also studied this in the basic maths of 8th-9th की जो maths होती है उसके अंदर आपने सीखा होगा. ठीक है, फिर भी वापस explain कर दिया. Now I will give you an example, simple example जिससे आपको easily समझ में आएगा. ठीक है, now if I tell you
that your brother is having five chocolates. Your brother is having five chocolates. Okay. Okay. Now I tell you, you have taken half of your brother's chocolate. You have taken half of your brother's chocolate. I am using the word of. So what you will do? 5 multiplied by 1 by 2. Your brother is having 5 chocolates. So you just multiply it by 1 by 2. So it comes to 2.5. तो मतलब आपने कितनी ले ली? 2.5 चॉकलेट्स आएगा आंसर. 5 डिवाइड बाय 2, 2.5. तो आपने क्या किया? मल्टीप्लाई किया. जब मैंने बोला कि आपने अपने ब्रदर की हाफ ले ली, तो हाफ करते ना आपने क्या किया? डिवाइड किया था. ठीक है, 2 से डिवाइड किया. यहाँ पे 1 बाय 2 से मल्टीप्लाई किया, 2 से डिवाइड किया, सेम थिंग. ठीक है, तो आपने क्या किया उस टाइम? मल्टीप्लाई यूज किया या डिवाइड यूज किया. सो वी विल डू द सेम वर्क हियर. कैसे? नाउ इट इज गिवन इन द क्वेश्चन दैट जेड हैज टेकन 1/5 ऑफ एक्स. जितना x के पास है उसका 1/5 शेयर ले लिया. ठीक है, सो व्हाट विल बी x न्यू शेयर? x का न्यू शेयर कितना हो जाएगा? लेट अस चेक इट. ओके, x का न्यू शेयर कितना होगा? 5/10 माइनस टेकन बाय z. जितना z ने ले लिया उतना माइनस कर देंगे. तो z ने लिया कितना? टेकन बाय z इज इक्वल टू 1/5 इंटू 5/10. मतलब 5/10 का 1/5 किसने ले लिया? z ने लिया. तो वी जस्ट डिवाइडेड, मीन्स 5 से डिवाइड करोगे या 1/5 से मल्टीप्लाई करो, सेम थिंग. सो वी जस्ट मल्टीप्लाइड बाय 1/5. सो 5/5 कैंसिल आउट, द सेक्रीफाइस ऑफ x कम्स टू 1/10. सो ये तो आ गया x का सेक्रीफाइस. इतना तो x ने सेक्रीफाइस किया, मतलब अपन ने अभी निकाला टेकन बाय z. सो अगर न्यू निकालना है तो अब क्या करना पड़ेगा? 5/10 में से जो जितना ले लिया है उसने, उसको माइनस करना पड़ेगा. वी नीड टू डिडक्ट इट. सो 5/10 माइनस 1/10 कम्स टू 4/10. 5/10 माइनस 1/10 कम्स टू 4/10. ईजी. या सो दिस इज द एक्स न्यू शेयर. 4/10 इज द न्यू शेयर ऑफ एक्स. नाउ लेट्स कम टू वाई. फिर से समझेंगे. ठीक है, अगर नहीं समझ में आया तो इसके अंदर अच्छे से देखना. नाउ 3/10 was the old share of y. Okay, 3/10 was the old share of y. Now, something is taken by z. So, new share of y will be 3/10 minus the taken by z. जितना z ने ले लिया उसको माइनस कर देंगे हम लोग. Now, अब z ने लिया कितना है? Taken by z is equals to 1/6 share of y. Y का जितना था उसका 1/6. ठीक है, सो कितना था? 3/10 था. नाउ ऑफ दैट 1/6 वी मल्टीप्लाई. सो द आंसर कम्स टू 1/20. आंसर कम्स टू 1/20. सो दिस इज द सेक्रीफाइस ऑफ वाई. इतना तो वाई ने सेक्रीफाइस किया, इतना जेड ने लिया, मतलब वाई ने इतना सेक्रीफाइस किया. ठीक है, तो अब वाई का न्यू शेयर निकालना है हमें. ओके, वाई का न्यू शेयर निकालना है तो वॉट वी डू? 3/10 माइनस टेकन बाय जेड. सो टेकन बाय जेड वी ऑलरेडी कैलकुलेटेड 1/20 जस्ट नाउ. सो वी टेक द एलसीएम एंड फाइंड आउट द आंसर कम्स टू 5/20. न्यू शेयर ऑफ वाई इज इक्वल टू 5/20. नाउ व्हाट विल बी द न्यू शेयर ऑफ जेड? न्यू शेयर ऑफ जेड विल बी ओल्ड शेयर ऑफ जेड प्लस टेकन फ्रॉम एक्स प्लस टेकन फ्रॉम वाई. सो 2/10 प्लस 1/10 टेकन फ्रॉम एक्स एंड 1/20 टेकन फ्रॉम वाई. सो इट कम्स टू 7/20. If you take the LCM and solve it, it comes to 7/20. Okay. So the new profit sharing ratio of the firm, new profit sharing ratio क्या हो जाएगा? तीनों का नया share क्या हो गया? देखो, we calculated for X it is 4/10 new share, for Y it is 5/20 and for Z it is 7/20. So we just write 4/10, 5/20, 7/20. Now, इन दोनों के denominators तो same है 20/20, but इट इज 4/10, इट इज नॉट सेम. सो वॉट वी जस्ट डू? वी जस्ट मेक इट सेम. इसको सेम करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? डिनोमिनेटर और न्यूमिनेटर को, दोनों को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ऐसे नंबर से जिससे वो 20 बन जाए. सो वी नीड टू मेक 20. 10 को 20 बनाना है तो वी जस्ट मल्टीप्लाई बोथ न्यूमिनेटर एंड डिनोमिनेटर बाय 2. इजी. तो 4/10 मल्टीप्लाई बाय 2/2, इट कम्स टू 8/20. सो नाउ शेयर ऑफ एक्स इज 8/20, वाई 5/20 एंड जेड 7/20. इट कम्स टू 5:8:5:7. अब तीनों के बेस सेम हो गए तो वी कैन राइट जस्ट लाइक दिस. ओके, आई होप यू आर क्रिस्टल क्लियर विद द टॉपिक. नाउ नेक्स्ट इज व्हाट विल बी द सेक्रीफाइस रेशियो. व्हाट विल बी द सेक्रीफाइस? तो सेक्रीफाइस तो किसने किया? एक्स और वाई ने किया. एक्स और
y ने किया, x ने कितना किया था 1 बाय 10 और y ने कितना किया 3 बाय 20, दोनों का बेस सेम नहीं है तो सेम बनाएंगे, 10 को 20 बनाना इजी है तो इसको 20 बना देंगे, कैसे मल्टीप्लाई कर देंगे दोनों को 2 से, सो 2 बाय 20, सो इट कम्स टू 2 बाय 20 इज टू 3 बाय 20, नाउ द डिनोमिनेटर्स आर सेम सो वी कैन राइट 2 इज टू 3, ओके दैट्स इट फॉर टुडे, बाय बाय.